खाओ, अमरूद खाओ, अमरूद खाओ वहाँ। यहाँ क्या कर रहे हो पालक में? तुम भी बैठो। चलो आओ इधर, बाहर निकलो। एक लोग यहाँ छुपा हुआ है, कहाँ है? यहीं पे था। ये देखिए ये देखिए क्या कर रहे हो मिट्टू यहाँ? मिट्टू क्या कर रहे हो यहाँ? देखो छुप गया है। देखो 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 कहाँ है, क्या कर रहे हो? चलो निकलो, बाहर निकलो। और तुम चलो, तुम भी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, आ जाओ, आ जल्दी। काट रहा है, इसका आने का मन नहीं है। आओ जल्दी आओ, नहीं आना है? मिठू मेरी तरफ देखो, मिठू। मिठू आ जाओ। लोग तो रास्ते लोग का रास्ता भी अच्छा है। गिर गया वो। मिठू किसको डर रहे हो तुम लोग? मिठू आ जाओ आ जाओ। बोलो काऊ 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 काऊ। मिठू मिठू इधर आ, इधर आ मिठू। इसको खा, खाओ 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 खाओ, इसको खाओ खाओ लो।
कम हो गया। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुम भी आ जाओ, जाओ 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 सब सब। देखो इसको झूला झूल रहा है। मिठू, ओए मिठू, तो झुलाते हैं तुमको। ये देखिए सग्गू का। मीठू, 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 इधर देखो, बोलो दीदी। मीठू बोलो दीदी। अभी आ जाओ आ जाओ आ जाओ मिठू, आ जाओ मिठू, आ जाओ मिठू। मिठू, अरे लड़ाई क्यों हो रही है मिठू? देखो लड़ाई कर रहा है मिठू। हाँ लड़ाई करता है। तुम लड़ाई किसी से मत करना ना मिठू। बितन बितन अभी सुन नहीं रहा है, वैसे भी लगातार सुन रहा था ये। और सबसे ज्यादा लड़ाई तो यही करता है, और है सबसे छोटू सा। देखिए कितना छोटू सा है, और अभी है एकदम बेबी, सबसे छोट। इन लोग को देखिए कितना बड़ा बड़ा है, इन लोग से भिड़ जाता है, देख रहे हैं। इन लोग से लड़ जाता है। हाँ तुम लड़ते हो सभी से ना। हाँ हाँ मिठू, लड़ाई मत करना ना। तुमसे बड़ा भाई है ना मिठू। हाँ लड़ाई नहीं करते ना। बितन, बितन, इसका नाम बितन रखे हैं। बितन, बितन, देखिए कितना सुंदर दिख रहा है इसका मुंह। बितन, बितन, सेब खाता है बहुत ज्यादा, है ना बितन? हाँ बितन।